आज मैंने बाजरे का आटे का राबड़ी बनाया है। समर्स में ये पीने से ठंडक मिलती है और विंटर्स में सर्दी खांसी से आप दूर रहते हैं, प्लस सुखद नींद भी आती है। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए हम लेंगे दही, नॉर्मल दही है बिल्कुल। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखें कि इसमें ऐसे लम्स ना रहे। अब हम लेते हैं पानी। मैं यहाँ 3 ग्लास बनाने वाली हूँ, तो 3 ग्लास पानी लूँगी। ये 1 ग्लास, ये 2 ग्लास और ये 3 ग्लास। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें कि हमें छाछ बनाना है, लस्सी नहीं। तो एकदम बिल्कुल पतला होगा ये। देखिए इस तरह से पतला। अब मैं इसको बाजू में रख देती हूँ और बनाती हूँ घोल बाजरे का आटे का। ये एक छोटा सा बोल ले लिया मैंने। इसके लिए जो मेजरमेंट है आटे का वो है 1 ग्लास छाछ के लिए 1 टेबलस्पून बाजरे का आटा। तो मैंने 3 ग्लास लिए हैं, तो मैं लूँगी 3 चम्मच बाजरे का आटा। फुल लेना है बिल्कुल। जितने आप ग्लासेस लोगे उतने उसके मेजरमेंट्स के हिसाब से आपको आटा लेना पड़ेगा। अब मैं यही छाछ लूँगी और इसको मिक्स कर लूँगी। थोड़ा थोड़ा डालेंगे ताकि गुठलियाँ ना बन जाए। देखिए ये मस्त बन गया, एकदम पेस्ट, एकदम मुलायम। अब इसको हम डाल देते हैं छाछ में। अब इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छी से। अब इसमें हम डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार। फिर से इसको मिक्स कर लेते हैं। इसे ढक के रख देते हैं एक 4 घंटे के लिए। इससे ज़्यादा इसको भिगाना नहीं है, नहीं तो वो खट्टा हो जाएगा। तो मिलते हैं 4 घंटे के बाद। 4 घंटे हो गए हैं। अब इसे देखते हैं। अब इसमें दिखेगा कि सब पानी ऊपर आ गया है और जो घोल है वो सब नीचे समा गया है, नीचे बैठ गया है। अब जिस बर्तन में हमें बॉईल करना है इसको, वो बर्तन लेते हैं। इसका जो पानी है ऊपर ऊपर का, ये इसमें सब निकाल लेते हैं। घोल को नहीं लेना है अभी। ये जो घोल है इसे बाजू में रखते हैं। अब इस पानी को बॉईल कर लेते हैं। इसको एक उबाल लाते हैं। ये उबाल आ गया है। अब इसमें हम ये घोल डाल देते हैं। चलाते हुए डालना है ताकि गुठलियाँ ना जमे। अब इसे चलाते रहना है जब तक ये उबल ना जाए अच्छी तरह से। आप कहोगे कि मैंने पूरा घोल क्यों नहीं डाल दिया एक साथ गर्म होने के लिए, लेकिन इस तरह करने से वो जल्दी पक जाता है और गुठलियाँ भी नहीं बनती। एकदम सॉफ्ट, एकदम मुलायम, टेक्सचर बहुत अच्छा बनता है इसका। अब उबाल आ गया है तो कम कर दे गैस और 10 मिनट के लिए इसे उबालते रहना है। राजस्थान में इसे बाजरे के आटे की राबड़ी बोलते हैं। समर्स में यही राबड़ी हमें ठंडक देती है।
तो दो दो तरह के फ़ायदे हैं। समर्स में ठंडक और विंटर्स में सर्दी खांसी को दूर रखे और अच्छी नींद भी देती है। बहुत फ़ायदे वाली ड्रिंक है और घर में ही बनता है बाजरे के आटे से। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि बहुत गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा आप पानी भी डाल सकते हैं इसमें। इस वक्त मैंने ये छोटे छोटे मटर निकाल लिए थे तो मैं अब इसमें डाल दूंगी। उबल रहा है तभी डालते हैं इसे, ताकि ये भी इसमें साथ में उबल जाए। ये पक गया है मटर और ये भी हो गया है 10 मिनट। तो चलो हम गैस बंद कर देते हैं। हम इसमें डाल देते हैं इस राबड़ी को। मैंने गाजर को एकदम महीन कस लिया है। इसमें ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप बड़े टुकड़े डालते हैं ना इसमें, तो मटर जब उबालते हैं ना तभी डालना पड़ेगा, लेकिन ये एकदम महीन है, एकदम बारीक, तो मैं ऐसे ही डाल देती हूँ थोड़ा थोड़ा। ये ऑप्शनल है, अगर आप वेजीज चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो सिर्फ नमक वाला और जीरा वाला पी सकते हैं। हरा प्याज भी लिया है, अब इसको काट लिया है अच्छे से बारीक। ये भी डालते हैं इसमें। जीरा डालेंगे पाउडर भुना हुआ। वाह, ये मस्त टेस्टी बनने वाला है। अगर आपको पुदीना का टेस्ट चाहिए तो पुदीना भी डाल सकते हैं बारीक काट के, या मैं तो हरा धनिया डालने वाली हूँ क्योंकि मेरे पास अभी फिलहाल पुदीना नहीं है। ये मैं हरा धनिया डालूंगी। लीजिए, तैयार हो गया विंटर ड्रिंक। रात को सोने से पहले 1 घंटा पहले पी लेना है गर्मा गर्म। को हम समर ड्रिंक कैसे बना सकते हैं, सेम तरीका है, लेकिन इसको दिन में पीना है, रात को नहीं पीना है समर्स में। और इसको ठंडा करके पीना है ताकि आपको ठंडक मिले अपने शरीर में। एंजॉय दिस राबड़ी। कैसा लगा आपको बाजरे का आटे का राबड़ी? थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।